नमस्कार दोस्तों, टेकनेट इंडिया यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम सीलिंग फैन से आने वाली आवाज के बारे में बात करेंगे, जो एक आम समस्या है। यह आवाज कई कारणों से हो सकती है और यह काफी परेशान करने वाली हो सकती है। लेकिन चिंता न करें, क्योंकि इस समस्या को अक्सर घर पर ही आसानी से ठीक किया जा सकता है। सीलिंग फैन से आवाज आने के कुछ सामान्य कारण: ढीले कनेक्शन। समय के साथ तारों के कनेक्शन ढीले हो सकते हैं, जिससे कंपन और भनभनाहट की आवाज हो सकती है। सभी कनेक्शनों को जांचें और उन्हें मजबूती से कस लें। खराब या मुड़े हुए ब्लेड। यदि पंखे के ब्लेड खराब या मुड़े हुए हैं, तो वे हवा में असंतुलन पैदा कर सकते हैं, जिससे आवाज हो सकती है। ब्लेड की जांच करें और यदि आवश्यक हो तो उन्हें बदल दें। गंदी या क्षतिग्रस्त बेयरिंग। धूल और गंदगी बेयरिंग में जमा हो सकती है, जिससे वे घिस सकती हैं और आवाज पैदा कर सकती हैं। बेयरिंग में तेल लगाकर आप इस समस्या को ठीक कर सकते हैं। यदि बेयरिंग क्षतिग्रस्त हैं, तो आपको उन्हें बदलने की आवश्यकता होगी। असंतुलित मोटर। यदि पंखे की मोटर असंतुलित है, तो यह कंपन और आवाज पैदा कर सकती है। इस समस्या को ठीक करने के लिए आपको एक इलेक्ट्रीशियन से संपर्क करना होगा। सीलिंग फैन से आवाज को रोकने के लिए कुछ टिप्स: नियमित रूप से पंखे की सफाई करें। धूल और गंदगी से पंखे के ब्लेड और मोटर को साफ करें। कनेक्शनों को मजबूत रखें। समय समय पर तारों के कनेक्शनों की जांच करें और उन्हें मजबूती से कस लें। बेयरिंग में तेल लगाएं। गर्मी के मौसम में बेयरिंग में तेल लगाते रहें। खराब या मुड़े हुए ब्लेड बदलें। यदि पंखे के ब्लेड खराब या मुड़े हुए हैं, तो उन्हें बदल दें। असंतुलित मोटर की मरम्मत करवाएं। यदि पंखे की मोटर असंतुलित है, तो एक इलेक्ट्रीशियन से संपर्क करें। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो ने आपको सीलिंग फैन से आने वाली आवाज की समस्या को समझने और उसे ठीक करने में मदद की है। यदि आपके कोई प्रश्न हैं, तो कृपया उन्हें टिप्पणियों में पूछने में संकोच न करें। यह वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।